एक बार बस अड्डे पर एक पुरानी बस कई दिनों से खड़ी थी। एक तोता आया और बोला, वाह, ये तो मेरा नया बंगला बनेगा। तोते ने उसमें घोंसला बना लिया, कुछ दिनों में अंडे भी दे दिए, सब कुछ मस्त चल रहा था। एक दिन तोता केला खाने बाजार गया, तभी बस अचानक चल पड़ी। तोते के अंडे बस में और तोता बाहर। तोता वापस आया तो बस गायब। बेचारा चिल्लाने लगा, अरे भाई, मेरा घर तो निकल गया। कुछ दिन बाद वही बस फिर अड्डे पर लौट आई। तोता फौरन उड़कर पहुंचा और बोला, वाह, मेरा घर वापस आ गया। उसने इस बार घोंसला एक पेड़ पर बना लिए।